अपने पति को अपना चेहरा कभी नहीं दिखाया। उसे हमेशा लगता था कि वो इतनी खूबसूरत नहीं है और डर था कि कहीं उसका पति उसे ठुकरा न दे या उससे प्यार करना बंद न कर दे। लेकिन जब उनकी शादी का दिन आया तो उसने एक बहुत बड़ा फैसला लिया। उसने सोचा अब और छुपने का नहीं, अब उसे अपनी सच्चाई दिखानी ही होगी। वो डर से कांप रही थी, उसे नहीं पता था आगे क्या होगा। और जब उसके पति ने पहली बार उसका चेहरा देखा वो पूरी तरह से हैरान रह गया। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो अब वीडियो देखो।